हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको एक छोटी सी बात कहना चाहूँगी। अपने बच्चे को मोबाइल से दूर कीजिए, आईपैड से दूर कीजिए, नेचर के साथ जोड़िए। नेचर के साथ बच्चों का जुड़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आज के लाइफ में। तो अपने बच्चों को बाहर निकालिए, गार्डन में ले जाइए। बहुत लोग फ्लैट में रहते हैं तो वो पार्क में लेके जाइए बच्चे को और नेचर से जोड़िए। बच्चा आपका खुद मोबाइल छोड़ देगा। एक बार ट्राई कीजिए ये टिप्स और बच्चे को हरियाली दिखाइए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब किए हुए हैं तो थैंक यू। और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिएगा। थैंक यू।